दोस्तों, विंडो एसी का फ़ैन ब्लेड टूटने की वजह से विंडो एसी बहुत आवाज़ कर रहा था। यहाँ पर हमने फ़ैन ब्लेड को बाहर निकाल लिया है और शाफ्ट को साफ़ कर रहे हैं। शाफ्ट पर जंग लग चुका था। अब हमने शाफ्ट को अच्छे से साफ़ कर लिया है और यहाँ पर हमने फ़ैन ब्लेड पुराना ही हमने इसमें लगाया है। नया फ़ैन ब्लेड हमें नहीं मिला इसके साइज़ का, और ये इसका पुराना फ़ैन ब्लेड है। इसकी दो पंखड़ियाँ टूट चुकी हैं। ये देखिए, पंखड़ियाँ आधी आधी टूट चुकी थी, इसलिए हमने पुराने एसी में से फ़ैन ब्लेड को निकाल कर इस एसी में फिट कर दिया है और यहाँ पर फ़ैन ब्लेड अच्छे से वर्क कर रहा है। और यहाँ पर हम फ़ैन ब्लेड के आगे लॉक हैं, यहाँ पर दो लॉक दिए हुए हैं। इन दोनों लॉकों को हम प्लास की सहायता से लगा देंगे।